भाई ये लोकेशन काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक है भाई। और मेरे हिसाब से इधर ही कहीं या फिर इस साइड में भाई मुर्दों। जस्ट ऐसा सीन हुआ, ये जस्ट बाइक तो जा रही है, लेकिन भाई ऐसा जस्ट सीन हुआ कि ऐसा लगा कि कुछ हल्की सी मतलब मामूली सी मतलब किसी लेडीज़ की चीखने की जस्ट हो रही। भाई निकलते अपन पहले। भाई काफ़ी दिन से मैं सोच रहा था इस लोकेशन पे जाने का, और आज मौका मिला तो मैंने सोचा कि भाई बिल्कुल आपके लिए इस लोकेशन पे जाएंगे और वीडियो बनाएंगे। और भाई ये लोकेशन काफ़ी ज़्यादा देखो सुनसान है। तो हेलो गाइस, मैं हूँ सचिन, और अब भाई आज अपन एक नई लोकेशन पे जाने वाले हैं। और भाई ये लोकेशन ना काफ़ी ज़्यादा शानदार है भाई। क्यों? क्योंकि भाई ऐसा है कि मैं इस रोड पे एक दो बार आ चुका हूँ, है ना। और ये रोड ना भाई काफ़ी ज़्यादा शानदार, ये आपको आगे पता चलेगा। क्योंकि भाई ऐसा है कि थोड़ा ये कच्चा है ना, और इंटरेस्टिंग है भाई। और भाई अपन सही रास्ते जा रहे हैं या गलत, थोड़ा आइडिया नहीं। क्योंकि यार भाई समय काफ़ी ज़्यादा हो जाता ना, तो भाई रूट वगैरह अपन ना थोड़ा भूल जाते। इसलिए हो सकता भाई कि अपन सही रास्ते जा रहे हो। बाकी ये जो लोकेशन है भाई बहुत शानदार है। और भाई इस लोकेशन पे अपन एक छोटा सा पुल है जो टूटा हुआ है ना। तो वो लोकेशन के लिए अपन जा रहे हैं कि भाई वो लोकेशन आप देखोगे तो भाई बहुत शानदार और बहुत ख़ास लगेगी। क्योंकि भाई वो छोटी सी लोकेशन भाई काफ़ी ज़्यादा शानदार है। और भाई एक तरह से डरावनी भी है, क्योंकि भाई एक तरह से बोलते ना कि शमशान घाट, तो भाई वहाँ पर ना वो घाट है उस पुल के पास, कि भाई वहाँ पर ना जो लोग शांत हो जाते ना तो उनका मतलब अंतिम संस्कार करते हैं। भाई ऐसी लोकेशन पे दिन में तो ठीक है अपन आ गए, लेकिन रात में कोई हिम्मत नहीं करेगा। और भाई ये जो हल्का हल्का सा पानी गिरा हुआ है ना भाई, तो यहाँ स्पीड में चला नहीं सकता अपन। कारण क्या है कि ये थोड़ा चिकनी मिट्टी है, तो फिसलन भरी है, तो अपन गिर सकते हैं। ओ भाई गड्ढा था यार। ओ भाई फिसल रही। ओह शिट। भाई जरा सी मिट्टी है, जरा सा गड्ढा है, लेकिन भाई गाड़ी फिसलने लग रही। अगर दो बंदे अगर बैठे रहे तो भाई जाना बहुत मुश्किल है यार उस हिसाब से। तो भाई ये जैसे लोकेशन स्टार्ट होने वाली, तो भाई ये देखो सामने, ये सामने लोकेशन। भाई ये छोटा सा पुलिया भाई काफ़ी ज़्यादा डेंजरस और हॉन्टेड है। और भाई ये लोकेशन मैं इसलिए रुक रहा हूँ क्योंकि भाई लोकेशन दिखाना आपको ज़रूरी है। भाई ये लोकेशन काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक है भाई। और मेरे हिसाब से इधर ही कहीं या फिर इस साइड में भाई मुर्दों को जलाया जाता भाई। और भाई काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक है भाई। काफ़ी दिन से मैं सोच रहा था इस लोकेशन पे जाने का, और आज मौका मिला तो मैंने सोचा कि भाई बिल्कुल आपके लिए इस लोकेशन पे जाएंगे और वीडियो बनाएंगे। और भाई ये लोकेशन काफ़ी ज़्यादा देखो सुनसान है, काफ़ी ज़्यादा सुनसान। और भाई इधर कहीं इधर ही इसी हाथ पे मतलब मुर्दों को जलाया था भाई। और भाई ये सुनसान लोकेशन
हालांकि ये बारिश के टाइम पे ये पुल पे पानी आ जाता है और मतलब पानी बहुत ज़्यादा रहता है। बाकी ये है कि ये काफ़ी ज़्यादा हॉन्टेड और ख़तरनाक लोकेशन है। भाई किसी चीज़ की आवाज़ आ रही है, मुझे समझ में नहीं आ रहा। हालांकि एक बाइक भी आ रही, तो भाई जस्ट अपना भी जाना सही है यहाँ से, क्योंकि मुझे ये लोकेशन सही नहीं लगी। जस्ट ऐसा सीन हुआ, ये जस्ट बाइक तो जा रही है, लेकिन भाई ऐसा जस्ट सीन हुआ कि ऐसा लगा कि कुछ हल्की सी, मतलब मामूली सी, मतलब किसी लेडीज़ की चीखने की जस्ट हो रही। भाई निकलते अपन पहले। ओह भाई सीन ऐसा हुआ कि जस्ट उस लोकेशन पे हल्की सी आवाज़ आ रही थी मुझे कि भाई कोई लेडीज़ मतलब चीख रही हो, मतलब कुछ तकलीफ में कोई दर्द का एहसास होता ना, वैसा मतलब लग रहा था। एक दो बार मैंने सुना, मैंने ज़्यादा नोटिस नहीं किया। बाकी दूसरी बार सुना तो जस्ट आपको बताया मैंने, और तीसरी बार फिर अपन निकल गए। भाई ऐसा लग रहा था कि कहीं कोई महिला है ना, मतलब आसपास ही हो और वो दर्द से मतलब चिल्ला रही हो। और भाई ये लोकेशन भाई एक तरह से डेंजरस ही है, सामने एकदम डेंजरस और ख़तरनाक है। पीछे भी देखो, उस आवाज़ को मैंने तीसरी बार सुना ना, तो मैंने सोचा कि भाई निकलना यहाँ से बेहतर है, क्योंकि यार अपन ऐसा नहीं सोचते कि भाई कि अपने को कुछ नुकसान पहुँचे, है ना, या फिर अपन वीडियो में कुछ अफवाह उड़ाए। भाई ठीक है जो भी है ना। और भाई एक तरह से वो शमशान घाट है ना। ओह तो भाई ऐसी घटना घटी। ओह शिट। और भाई कच्चा रोड बहुत ज़्यादा है। जस्ट मैं सोच रहा हूँ कि लोकेशन के बारे में अपन ना, ये रोड आ गया है, रोड पे जाने के बाद बताएंगे या बात करेंगे। भाई सीन काफ़ी ज़्यादा अलग और अजीब था, क्योंकि यार मुझे लग नहीं रहा था कि अपन तो नॉर्मली बात कर रहे थे और नॉर्मली मतलब सब चीज़ें मतलब देख रहे थे, लेकिन हल्की हल्की सी मुझे लगता है कि हो सकता है कैमरे में आवाज़ आई हो। अगर कैमरे में आवाज़ आई होगी तो मैं बिल्कुल आपको सुनाऊंगा मैं, और उसका वॉइस बढ़ा दूंगा। बाकी भाई ऐसी सीन हुआ कि यार जस्ट मेरे को पहली बार आवाज़ आई है ना, तो मैंने इग्नोर कर दिया हल्का सा, क्योंकि आपसे मैं मतलब बात कर रहा था। और सेकंड बार आई आवाज़, तो मैंने आपको बताया कि भाई ऐसी आवाज़ आ रही है। और भाई सेकंड बार में है ना, मुझे भी हल्का सा डर जैसा महसूस हुआ, क्योंकि यार लोकेशन तो बेकार है, मैं समझता हूँ, लेकिन यार ऐसी आवाज़ आना है ना, नया था मेरे लिए। तो भाई वो आवाज़ आई, और आप लोगों ने वीडियो में नोटिस किया कि नहीं किया, लेकिन मैंने इधर उधर देखने लग गया था, पहली बार में भी और सेकंड बार में भी। भाई ऐसा लग रहा था कि कोई लेडीज़ है ना पास में ही है, और मतलब तकलीफ़ हो रही उससे,
उसके मुंह से आवाज़ निकल रही थी, क्योंकि अक्सर अपने साथ में कुछ ना कुछ जैसे नाइट में आते हैं तो एक्टिविटी होती है, लेकिन मैं इतना ज़्यादा वो लोड नहीं लेता। लेकिन पहली बार, वो भी दिन में, नाइट में तो मैं लोड ले लेता हूँ, है ना, क्योंकि यार ज़्यादा एक्टिविटी होती तो भाई जो भी हुआ, अपन दिन में इतना लोड लेके निकले भाई, बहुत अपने लिए ख़तरनाक था भाई। तो भाई मैं सोच रहा हूँ कि भाई ओ शेट, भाई मैं सोच रहा हूँ कि ब्लॉग को फटाफट से एंड करते हैं यहीं पे कहीं पे, और मैं घर निकलने का सोच रहा हूँ, क्योंकि यार भाई अजीब से मतलब उस आवाज़ को, उस आहट को सुना था, मतलब हल्की सी जो आवाज़ थी एक आहट की काम कर रही थी भाई, मतलब जो एहसास था भाई, वो जो मैं फील कर रहा हूँ ना, मुझे ही पता है। और अगर वीडियो में कभी वो चीज़ आई हो ना, तो भाई बिल्कुल आपको सुनाऊंगा भाई। वो आहट जो हुई भाई, फर्स्ट बार में तो मतलब धड़कन चालू कर दी, और सेकेंड बार में तो मतलब अपने इंडिकेटर चालू हुए भाई। इसीलिए मैं सोच रहा हूँ कि फ़िलहाल में अपन फटाफट से घर निकले और वीडियो को बंद करते हैं, है ना। और तो ठीक है, अपन सोच रहे कि वीडियो को एंड कर देते, और भाई रियल में भाई बाइक चला रहे अपन फ़िलहाल में, लेकिन एक घबराहट टाइप हो रही, जो भाई काफ़ी ज़्यादा मतलब घबराहट टाइप हो रही है, और एकदम मतलब सांस फूल रही भाई। तो भाई मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा फटाफट से ब्लॉग को यहीं पे एंड कर देते हैं और घर निकलते यार, क्योंकि यार ऐसी लोकेशन पे जाना सही नहीं। ठीक है, ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। टाटा बाय।